Hey guys, welcome back to yet another daily science video and today we are going to talk about coughing. So basically हमें कफ कब आता है, हमें खांसी कब आती है ना। जब भी कोई फॉरेन पॉल्यूटेंट हमारे अंदर चला जाता है, यानी कि कोई डस्ट पार्टिकल्स हो गई, कोई ऐसी चीज़ हो गई जिसे अंदर नहीं जाना चाहिए, बीट एन इंसेक्ट और डस्ट पार्टिकल्स, तो वो हमारे ट्रैक को, रेस्पिरेटरी ट्रैक को डैमेज कर सकता है। इसलिए उस पॉल्यूटेंट को बाहर निकालने के लिए हमारा जो बॉडी है वो एक रिफ्लेक्स एक्शन करता है इन द फॉर्म ऑफ कफिंग, यानी कि खांसी की फॉर्म में। खांसी जो होती है इसका मैकेनिज्म क्या है? सो बेसिकली जब भी कोई फॉरेन डस्ट पार्टिकल आपके नेजल ट्रैक्ट से होते हुए आपके ट्रैकिया तक जाता है तो आपको जो एपिग्लॉटस है वो बंद हो जाता है एंड देन जितना भी एयर आपने अंदर इनटेक किया है वो सब फिल्ड है अब आपके लंग्स में। सो एपिग्लॉटस इज क्लोज्ड, सारा एयर फिल्ड है। नाउ जो आपके एब्डोमिनल मसल्स है, यानी कि पेट के जो मसल्स है और जो रिब के मसल्स है, वो बहुत ही तेजी से कॉन्ट्रैक्ट करते हैं और एयर को चैनल करते हैं आपके ट्रैकिया के थ्रू, और जो एयर बाहर निकलती है दैट्स अराउंड 100 माइल्स पर आवर। सो 100 माइल्स पर आवर की स्पीड से एयर बाहर पुश होती है, जेट की तरह बाहर निकलती है, और जो वो डस्ट पार्टिकल्स है वो भी साथ ही साथ आपके मुंह के थ्रू बाहर आ जाते हैं। एंड दैट्स हाउ यू कफ. So that was it for today, guys. If you like this video, then don't forget to give this video a big thumbs up and also click on the subscribe button for more such videos, because now you're a bit smarter than before. Anything you want.